So hi friends, this is going to be our third lecture. This is scheduled for physics, so I will be speaking more about physics today. Actually, I'm going to give you the outline, that is the first chapter in NCERT, which is not having much questions in competitive exam, but I think that everyone should go through that particular chapter. There are not many things which we won't be able to understand. For that, we need some general reading. But unfortunately, we have very less general reading. We are very much attached to TV, Discovery Channel, and so on and so on. उस कारण थोड़ा सा हम लोगों को ख्याल करना पड़ेगा कि वो चैप्टर एक बार पढ़ के देखो, मजा आएगा उसमें. Physical world. So it tells us the insight of physics, how it is developing, how it developed, what is the contribution of Indian scientists to it, and several many such things. So it is really a wonderful thing. But before I start with that, I will like to ask about yesterday's homework. थोड़ा सा मला तुमच्या जवळचा कागद घेऊन होमवर्क डिक्टेट करा, म्हणजे मी तो लिहून घेईन आणि त्याच्यावरती आपण थोडीशी चर्चा करू पहिल्यांदा. Yes, sir. अनम्यूट करा आणि तुमचा प्रॉब्लेम मला सांगा जरा प्लीज. समवन. यस वरुण. सर नो प्रॉब्लेम. हॅव यू डन द यस्टरडेज प्रॉब्लेम्स? यस सर. ओके, व्हॉट वॉज द फर्स्ट प्रॉब्लेम बेटा? 3x square plus 13x plus 13x plus 12 plus 12 equal to 0 is equal to 0, and you are supposed to find alpha square plus beta. Now for finding this, there is no shortcut available. Please note this. Means if you try to find out that this will be obtained by some combination of alpha plus beta and alpha beta, this is not going to happen. So don't waste your time for this. Such combination is always possible when it is having some symmetric relation. Means if you are supposed to find out 1 by alpha plus 1 by beta, then it is possible. Or if you are having 1 by alpha square plus 1 by beta square, then also it is possible. Or if you are having 1 by alpha minus 1 by beta, there is a difficulty, but it is possible. But when one is alpha square and other is beta, then it is not possible. You just want to find value of alpha, value of beta, and get this value. Answer is quite easy because 3 into 12, this gives me 36. And 36 can be written as 9 into 4. Yes. This combination gives me 13. Yes. So this 13x can be written as 9x plus 4x. And by writing this, I will get the final answer. The values of x terms to be, yes, anyone? Minus 4 by 3. Minus? 4 by 3. 4 by 3 and? X is equals to minus 3. Minus 3. 3. Okay, good. Yes, sir. So you can call anyone to be alpha, anyone to be beta. According to the calling alpha and beta, obviously this value will change. So I must state what is alpha and what is beta. But anyway, you may have at the most two different answers. Option may be one is answer one, B is answer two, C will be either A or B, and D may be none. So what happens is this: when we see minus 4 by 3 and minus 3, we immediately click A. But we are not supposed to find the answer. We are supposed to choose the option. So it will turn out to be either A or B. It won't be A, neither it will be B. तो ये थोड़ा सा ख्याल करो यहां पर.
अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है कि जिसे कोई प्रॉब्लम सॉल्व करने में डिफिकल्टी गई है, कोई प्रॉब्लम नहीं आया ठीक से, प्लीज आस्क मी, अदरवाइज आई विल गो फॉर फिजिक्स. सर हाँ प्लीज. आई वॉन्टेड टू नो द आंसर फॉर द थर्ड क्वेश्चन. व्हाट वॉज द थर्ड क्वेश्चन बेटा? 20 + 15. पार्डन? 20 + 15. 20 + 15. +15. +45/2. +45/2. +135/4. 135/4. 4. And we have to find the sum of infinite terms. Answer must be infinity, I suppose. Yes. Because over here, the thing turns out to be GP most probably. Yes, sir. Over here, A is 20. Hmm. And R is equal to 15/20 means 3/4. Yes. Then it won't be infinity, it will be finite answer. And it will turn out to be 20/1/4 means it is going to be 80. 80. 80 will be the answer for this question. Yes. Yes, sir. Yes, please. But 45/2 और 15 का रेशियो 3/2 आ रहा है. I think 20 के जगह 10 चाहिए. अच्छा अच्छा, इसमें मतलब नहीं तो वो इसके जगह पर वो चाहिए ऐसा करके नहीं चलेगा. ओके. Then it will turn out to be a good problem basically. By mistake it turned out to be a good problem. Let me verify. So what we realized is this, that 20 become 15 when I multiply it by 3/4. But if I multiply 15 by 3/4, at that time it will turn out to be, this particular product will be 3/2. Yes, sir. What about this? This also is 3/2. Haan, 3/2. So this will turn out to be, this term will be GP. Yes, sir. And 20 is separate out. Haan. So it will turn out as 20+. थोड़ा ख्याल करो इसके तरफ. गलती से अच्छा प्रॉब्लम बना है, मगर प्रॉब्लम बहुत अच्छा है. 1 - 3/2. बट व्हेन इट इज 3/2, सो माय फर्स्ट थिंग वाज करेक्ट, इट विल बी इनफिनिटी, बिकॉज नाउ 3/2 इज नॉट लेस देन 1. सो आई एम गोइंग टू हैव 3/2 - 1 डिवाइडेड बाय 3/2 - 1 R माइनस वन. अब जब मैं इसको सॉल्व करने जाऊंगा, 3/2 - 1 ये हो जाएगा इंफिनिटी, ये अब जीरो नहीं होगा. अब ये इंफिनिटी में से एक निकाला, फिर से इंफिनिटी आएगा. मैं कोई भी टर्म से मल्टीप्लाई करता हूं, फिर से इंफिनिटी आएगा, और वो 20 में ऐड हो गया, वो इंफिनिटी आएगा. खाली एक गलती हो गई कि ये 20 भी मेरे को यहां पर लेना था, मगर ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा. 3/2 इज इंपॉर्टेंट. When it is 3/2, R value is 3/2, that is greater than 1. In that case, the series diverges to infinity. ये थोड़ा सा ख्याल रखना पड़ेगा आप लोगों को. बहुत अच्छा प्रॉब्लम है ये. R की वैल्यू अगर 1 > 1 है तो वहां पे आपका यूजुअल पैटर्न्स नहीं लगते. सो द आंसर इज नॉट 80, आंसर इज इंफिनिटी. और कोई प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करना है, वेरीफाई करना है? नो सर.
Everyone? Okay. So, now dealing with the topic by name physics. The branch of science which deals with physical changes. Now, what are physical changes? Physical changes are the one which are not chemical changes. Or neither they are biological changes. In short, the particular chemical structure must remain same and the changes are studied under physics. मैं अपेक्षा रखता हूं कि बोला हुआ आप लोगों को याद है, हाथ में पेन है, हाथ में कागज है, लिखना चालू है, सुनना चालू है, मोबाइल कम से कम एक हाथ की दूरी पर वो आपको दिख सकेगा, और जब भी आपको कुछ पूछना है विदाउट एनी हेजिटेशन यू आर गोइंग टू इमीडिएटली आस्क with no hesitation at all. Yes. Basically, physics was changed from Galileo. Why it was changed from Galileo? Because he gave the basis of experiments. So experiments were allowed, and due to that, Galileo is said to be father of modern physics. After Galileo, there was a major contribution by Newton. And Newton gave the base of mathematics. Actually, before Newton, there was a much contribution by Indian scientists, Brahmagupta, Aryabhatta, Varahamihir. All these scientists have contributed much, but the psychology of Indian is such that they want to keep knowledge with them. They don't want to disclose it to the world. And due to that, even though the particular trigonometry was there, the calculus was there, it was in Sanskrit script and it was kept as a secret scripts. And they were not disclosed. So this such problems were there, but Newton also was having the same mentality. He was working on gravitation. He was working on calculus for nearly about 8 years before he wrote the book by name Principia. Basically, the book was written and it was published only because of the threat that now Leibniz will take the credit. He has developed the calculus. He has some particular flair of gravitation.
So the Newton's friend by name Halley insisted him, यार अब तूने अगर नहीं लिखा तो वो क्रेडिट ले जाएगा पूरा. अच्छा ऐसा है क्या, चलो फिर मैं लिखता हूं. ऐसा करके न्यूटन ने लिखा. Principia is a book which is related with the science, having the concept of motion, having the concept of gravitation, having concept of light, having concept of heat. Newton was highly genius scientist, but as a person, he was extremely egoistic and was very introvert. This is not important for us, but one thing is certain. May I proceed further? Everyone noted the things which are important? Sir. Yes, sir. And please don't think that this is useless for your exam and no objective question can be asked. So Newton in Principia writes about gravitation. The gravitation was very important because it abolished, destroyed the Aristotle's kingdom. Gravitation was applicable for stone on earth as well as moon in space. The gravitational law was also applicable for all planets which were supposed to rotate around the earth. But there was a threat by Kepler as well as Galileo's observation that earth is not at the center. So that also was possible to prove by gravitation. And the Kepler's law, you have these laws in your 10th standard also. Yes. Particularly state board students, not yes, sir. There were three laws of Kepler. These laws can be proved by using gravitation and calculus. Actually, Kepler's laws were based on observation only. So such laws which are only based on observation, they are called as observational laws, and the law with mathematical formulation, they are the stable laws. Based on mathematics are stable, based on observation are called as observational laws. They are prepositions actually. Stable laws means they are having mathematical base. There is a theory which explains it. Okay. The observational laws are also called as empirical laws. That means what will be the law based on my observation? Sun rotates around the earth. Because I see sun rising and setting in the west. So my observation will say that sun rotates around the earth. But when I calculate, I realize that this particular is turning out to be incorrect. If everything is rotating around the earth, then the retroward motion won't be possible. What I see is this, that the Venus rises up and then again goes down. Now, how is this possible? So such problems occur, and due to that, observational laws are then maybe able to change, but the laws which are stable laws, which are based on mathematical framework, those laws do not change generally. So till Newton, the physics was classified into several many branches.
One of the branch which we will be studying is optics. Over here also the Newton's contribution was there. Then heat. It was the scientist by name Joule who said that heat is a form of energy. Eugen was the scientist who suggested that light is a form of energy. The patterns of exchange of heat was provided by Newton. Nowadays, the particular branch related to heat and all other things is known as thermodynamics. Then obviously the great Faraday, Michael Faraday, Coulomb, Maxwell, electricity, they realized that magnetism is also the twin brother of this. So electricity and magnetism nowadays called as electromagnetism. Then a very large branch having lot many questions on it called as mechanics, which was very strongly developed by Newton, and still we are working on this. Mechanics is one of the very strong branch. Quantum mechanics. And after mechanics, what is something called as modern physics? Modern physics do not follow the Newtonian law. That's why many a times all this particular portion is called as classical physics. And when modern physics comes, it is the great person by name Max Planck who introduced quantum physics. Which do not follow the laws of Newton. Such physics is called as modern physics or quantum physics. Remaining is classical physics. This is also many a times called as non-classical physics. In mechanics, you also have the particular flow of liquids or the fluids, friction, or here heat, electricity and magnetism. So all branches are covered over here. ऑप्टिक्स करे तो सर ऑप्टिक्स पार्डन ऑप्टिक्स करे तो ऑप्टिक्स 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 मींस लाइट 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 हैज बीन डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स वन ऑफ द थिंग व्हिच यू आर फैमिलियर विथ रे ऑप्टिक्स एंड अनदर वन व्हिच यू विल बी गेटिंग इंट्रोड्यूस दिस ईयर विल रे ऑप्टिक्स. डिफरेंस क्या है सर इनमें अभी ऑप्टिक्स और हेवी ऑप्टिक्स में? हाँ हाँ डिफरेंस क्या है इन दोनों में? डिफरेंस ऐसा है कि रे ऑप्टिक्स में केवल रेज के बारे में पढ़ा जाता है. अच्छा. इसमें ये रेज कहाँ से आए, क्यों आए और कैसे आए इसके बारे में पढ़ा जाता है. ओके. और पर हमने दसवीं में पढ़ा कि व्हेन द लाइट एंटर्स फ्रॉम रेयर मीडियम टू डेंस मीडियम इट बेंड्स टुवर्ड्स द नॉर्मल. Yes. क्यों बेंड होता है ना, दिखता है ना.
दिखता है ना इन्हें, वो हो गया ऑब्जर्वेशनल थियरी, इंपेरिकल लॉ, अच्छा नहीं रहता है साइंस में। दिखता है इसके लिए उसको मान लो, ये एक्सेप्टेड ही नहीं है साइंस को। सो इन वेव ऑप्टिक्स वी गेट द प्रूफ व्हाई इट बेंड्स टुवर्ड्स द नॉर्मल। वी आर एबल टू प्रूव द स्नेल्स लॉ बाय वेव ऑप्टिक्स। इन रे ऑप्टिक्स वी एज्यूम स्नेल्स लॉ, कि नहीं नहीं होता है, साइन आई अपॉन साइन आर इक्वल टू कॉन्स्टेंट। देखो ना ये लाइट आया एक जगह पर, मैंने इंसिडेंट किया, 30 डिग्री के लिए भी मिला, 45 के लिए भी मिला, 60 के लिए भी मिला, बच्चा बजाओ सबके लिए मिल जाएगा। दिस इज नॉट मैथमेटिकली एक्सेप्टेड। तो एक एग्जांपल हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, मतलब वो थियरी हो गई, ऐसा नहीं होता है, राइट? यस सर। ओके, so this particular is the information related to the physics which we are going to study. Now what exactly this modern physics is? Now modern physics includes lot many subtopics. It includes structure of atom, it also includes something by name photoelectric effect. Then it also have dual nature of light, structure of atom and nucleus, obviously. So these are the topics which are under the title of modern physics up to 12th standard. After this, you will be having in your further studies, if you continue with physics, either by pure sciences or by engineering, then you will come to know about gravitation, relativity, and the quantum relativity. Quantum relativity. Terms which you will come if you go for the pure sciences. But right now, this much is sufficient. So these are the things which were developed by a person whose name was Planck. Max Planck. So entire development and his statements were used by de Broglie, his statements were used by Bohr, his statements were used by Einstein, and they got wonderful results. So these are the things which are under the title of outline of physics. Now, when we want to see physical changes, word changes indicates that I need to measure. I need to measure, there must be some unification in measurement. क्यों unification होना? अब जब हम लोग schools में रहते थे, at that time we used to play cricket, we used to go to the ground and measure nearly about 22 steps, and we say that this is what is our distance between the batsman and bowler. Now when we measure these 22 steps, sometime a student Sudhir measures, that distance is different, and sometime when Amit measures, that distance is different, because Amit is taller and Sudhir is little bit short. So that is not proper. Or if suppose I am measuring some particular distance by something which is called as width, char width, paanch width, so maza width lahan motha asel tumcha vithi peksha, puna distance madhe farak padnar, and then it will be impossible for us to communicate. Earlier there were some particular ways of communication. Now I have started with the topic by name units and measurements.
So the earlier ways were, as we were highly dominated by Britishers, so due to that, we were having the restriction and they were having the units as foot, pound, and second. Later on, it changed to meter, kilogram, minutes, second. But if you have any friend in USA or any relative in USA, they still use mile for this. Yes. Many a times in several many NASA literature, you will see that the distance of moon from Earth is these many mile. The distances between the cities are still said in terms of mile. And the petrol is not measured in liter, it is measured in gallon. Yes, gallon, yes. Now these are outdated units. Let me tell you, even now, we are measuring the distance in terms of height. If I ask any one of you, how much is your height? Generally, the answer comes in terms of 4 feet, 9 inches, 5 feet, 2 inches, something like this. Yes. Our house dimensions, we are knowing in terms of foot. Yes, sir. One is in terms of meter. The civil engineer talks in terms of foot only. 12 by 15 ची रूम आहे सर म्हणजे काय 12 फूट बाय 15 फूट बाबा 3 मीटर बाय 4 मीटर मध्ये का नाही सांगू शकत तू ती सवय नाही आहे आम्हाला आमच्या आधीच्या पिढी पर्यंत 50 पैशाला 50 पैसे नव्हते म्हणत त्याला 8 आणे म्हणायचे याचं कारण 16 आण्याचा 1 रुपया होता So obviously half of this will turn out to be 8 ane and its half will turn out to be 4 ane. मी माझ्या आजोबांना माझ्या वडिलांना बऱ्याचदा ऐकलेलं आहे 50 पैशाला ते कधीच 50 पैसे म्हणायचे नाही दे रे 8 ane आहेत का तुझ्याकडे 4 ane आहेत का 4 ane म्हणजे 25 पैसे So it is very difficult whenever the particular units keep on changing That's why the units, whenever they change, they are in association with the previous units. That care is taken. So, all these particular nations came together and they developed something by name System. Yes, I unit. National. Actually, it's a French word. System internationally de unit. There is a naav aite. So system international, which is abbreviated as SI. In English, it will be yes, sir. System of units. But in French, it will be system internationally de units. So as it is established in Paris or the place near to Paris, some 13 kilometers away from that, That's why it is called as SI system, not IS system. So SI system of units, it classifies all physical quantities into two types. One of the physical quantities called as fundamental. And others are derived. Which are fundamental? Nothing special, chosen. Which were in practice, they were called as fundamental and derived are nothing but expressed using fundamental. How many fundamental quantities are there? By looking at the physical terms which we have right now, there were 7 fundamental quantities.
I hope you people are writing all these things. Yes, sir. Fundamental physical quantities. There is a difference between fundamental physical quantity and fundamental unit. So there are 7 physical quantities which are called as fundamental. Derived are definitely many. So the physical quantity is length, meter. Its unit is meter, small m. Symbol is small m. Yeah, itthech apan asa karu te ek ankhin column vadun gyu tithe apan. So something which is called as dimension. It's a length, so dimension is L. Mass. Kilogram. Next physical quantity I may call as mass. Kilogram. It is not gram. Kilogram. It is kilogram. Kg. Its symbol is kg. And its dimension is m. इथे मीटरचा एम आणि हा एम याच्यामध्ये कन्फ्युजन करू नका. दिस इज रिलेटेड टू मास, नॉट टू मीटर. टाइम. देन कम्स टाइम. सेकंड. द युनिट इज सेकंड. यस. सिंबॉल इज एस, नॉट एसीसी, अँड दिस इज नॉट कॅपिटल एस, स्मॉल एस. Neither it is script S, so I will just indicate it by this. And here its dimension is capital T. T.
though we know that current is flow of charge, the fundamental quantity is not charge, the fundamental quantity is current. Ampere. Unit is ampere. Please note A must be small letter, otherwise capital. It is ampere. It is also indicated by symbol A. At that, yes. It's capital A. Here the particular symbol is separately written, so I will use it over there only. Why to introduce over here? And its dimension is A, but sometimes some books use it as I. I. Mole. Amount of substance, its unit mole. Is mole. M-O-L. Symbol is M-O-L, not full stop. M-O-L is its symbol. And there is no dimension available, it is just a number. Amount of substance means jasa apan dozen manto tasha tarecha hai. Ek dozen, ek shekda, tasha tarecha, ek mole. Luminous intensity. Symbol is candela. CD. There is a dimension. Dimension is nothing but the dimension of energy per unit area. I won't be putting it right now. We can find this out afterwards. And what is remaining now? Temperature. Pardon? Temperature. Temperature. Kelvin. It is small K. Capital K. Capital K. No degree is there. And in dimension also it is having K. Not used many a times, but it's there. In addition to these seven quantities, sir, yacha kay order hai ka? SI system cha yacha madhe aahe. Apan tyala tevada palat nahi. Over there, temperature is at the fourth position. Current yes. Is amount of substance is sixth, luminous intensity seventh. There are two supplementary also. These supplementary quantities are nothing but plane angle and solid angle. Yes, Sritej. Sir, I have doubt that in the solid angle it is given that
the intercepted area of the spherical surface, though it is doubt that which area is given. Yeah, I will explain that particular bit. Okay. Have everyone understood this particular? Yes. This table sir. Is given in the book. You certainly can see it in the book. Yes. It is always better to be with the teacher and note it down as immediately as you are seeing it. Now, supplementary fundamental units, plane angle, and other is solid angle. Plane angle, its unit is radian. So radian measures the angle. Sir, angle tar amala maiti hai. We are just supposed to have one circle. Circle is having 360 degrees. Te mute kelela hai, tela on karun ke. Just equal 360 degrees of So I will just go on splitting it into equal parts, two equal parts. This angle will be 180 and this will be 180. Then again that in two equal parts, so it will be 90. It will be again in two equal parts, then it will be 45. Then again, it is in two equal parts and so on, and or otherwise this in 45 parts, and I will get the one angle as 1 degree. Hmm. So this particular is the definition of angle, and we used to call 360th part of circle. Radially divided is of 1 degree. Puna ya 1 degree che 60 part kele, it will be of 1 minute. And 1 minute che puna 60 part, it will be of 1 second. 1 second. Sir, 360 as kuthun aaye sir? Mala ha prashna padayacha. And mala he ashe prashna avadta. This indicates that you are thinking. काही जणांना असं वाटतं दुर्दैवाने काही टीचर्सना पण मूर्खासारखे प्रश्न आहेत. दे आर नॉट फुलिश क्वेश्चन्स. इट हॅज टू हॅव सम रिझन फॉर दॅट. सो द रिझन गोज बॅक इन अवर एन्शंट टाइम वेन वी वेर ऑब्झर्विंग द सन अँड द नेचर अराउंड अस. त्याला क्लासेस नव्हते, ऑनलाईन क्लासेस नव्हते, वर्गामध्ये जाऊन बसायची गरज नव्हती. जंगलात एका झाडाखाली तो माणूस बसायचा आणि त्याला उगवता सूर्य दिसायचा. मग तो उगवता सूर्य या झाडाच्या जवळ असायचा. त्यांनी आपलं मनामध्ये खून करून घेतली. मग नंतर सूर्य असा इकडे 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 जायला सुरुवात व्हायची, त्याचं उगवणं थोडस लांब लांब व्हायचं. मग नंतर पुन्हा तो असा इकडे यायचा, थोडासा इकडे जाऊन पुन्हा त्या झाडाच्या जवळ यायचा. त्यावेळेला रात्र आणि दिवस जे आहेत, रात और दिन, हे करीब 360 हो चुके रहते थे. सर ये करीब कहां से आया? अरे यार गिनती में उतनी तो गलती होना ही था उसकी. एंड सो ही रियलाइज दैट द सन मस्ट बी कवरिंग वन पार्ट इन वन डे एंड सेकंड पार्ट इन अनादर डे एंड थर्ड पार्ट इन अनादर डे. मीन्स द पर्टिक्युलर सन मस्ट हैव कवर्ड 360 पार्ट इन वन ईयर. एंड दैट्स व्हाई the path of sun is obviously a circular, because it rises and sets, and this particular is done in
360. So 360 must be having some importance, and that's why 360 days we are making 1 year. मगर इसी सन के जैसा और एक गोला आकाश में था, मगर वो जो गोला था वो कभी ऐसा दिखता था तो कभी ऐसा दिखता था तो कभी ऐसा दिखता था तो कभी ऐसा दिखता था. So these were the different forms. Obviously, you know this is nothing but moon. Now moon used to be totally invisible. Then again it used to be visible. This used to take exactly 30 days. So from no moon to full moon. अमावस्या से लेकर पूर्णिमा तक. अब ये 30 दिन ये हिसाब में भी बैठ रहे थे और वहां से नंबर आ गया 12. So the 12 moon, full moon and no moon will constitute 1 year of sun. यानी फिर ये जो है, this was of 30 days and that's why the 12 was important number. Actually it should be 10. Why it should be 10 sir? अरे 10 उंगली थी ना भाई, हर इंसान ऋत्विक रोशन थोड़ी था. So the particular 10 was natural and that's why decimal was more provoking, more natural, but he was observing nature and he gave more importance to nature than himself, and that's why 12 was turning out to be more important. फिर हमारा dozen भी 12 से बना, rim भी 120 का बना, और ये इस तरह से वो चलते रहा. 12 घटिका बने, 12 पळ बने, और इस तरह से वो चला. So certainly everything has to have some reason. Now the problem was this, that this angle was not useful because this is not giving direct relation with this, the length of the arc. And that's why radian was used by the modern science. What exactly radian is? अब radian बड़ा सरल है समझने में, थोड़ा ख्याल करो आराम से समझ जाएगा. सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं डेफिनेशन ऑफ रेडियन. रेडियन के लिए ऐसा कहा गया कि कोई भी सर्कल ले लो, और ये कोई भी सर्कल लेने के बाद वो सर्कल पर एक डिस्टेंस बनाओ जो कि इक्वल टू रेडियस है. So something like this. Forgive me for the particular way I am writing it or drawing it, because this is something like operating by using laparoscope. I am writing somewhere else and looking somewhere else. So this turns out to be 1 radian. When this arc length is of 1 radius. तो जाहिर है कि जब ये 2 आर्क लेंथ बनेगी तो कितना हो जाएगा वो यानी कौन, ये पूरा एंगल. सर अगर ये आर है और ये आर है, यानी कुल मिलाकर 2 आर हो गया, वो आर हो गया यानी 2 रेडियन होगा. हाँ, और अगर वो 3 रहा तो 3 रेडियन. बच्चों जैसे क्वेश्चन पूछ रहे, वो 3 रेडियन रहेगा. तो ऐसा ये पूरा सर्कल कितने रेडियन का बनेगा? 2. अब ये थोड़ा बूढ़े के जैसा क्वेश्चन पूछा मैंने, और जवाब दो, आप लोगों को आंसर पता है मगर आएगा नहीं शायद. पूरा सर्कल कितने रेडियन का बनेगा? 8. हाँ, 8. 5 रेडियन. हाँ, 8 रेडियन कहाँ से निकाला भाई? 5 रेडियन. 5 रेडियन. अच्छा, हाँ 5 रेडियन. 5 रेडियन ऐसा लग रहा है आपको? यानी आप मेरे ड्राइंग पर काफी हद तक निर्भर रह रहे हो, ना कि आपके खुद के नॉलेज पर. 360 तो पूरी तरह से गलत है बेटा. सर 2π रेडियन. 2π रेडियन इज द करेक्ट आंसर.
कहां से निकल आइए? अरे यार पता है ना मुझे सर्कमफ्रेंस कितना है सर्कल का? 2 पाई आर। अब अगर ये 2 पाई आर है तो कितने आर बैठेंगे पूरे सर्कल में? 2 पाई। यानी ये सर्कल में अगर मैं पूरा एंगल देखता हूँ यहाँ पर, जिसको मैं जनरली 360 बोलता हूँ, वो कितना हो जाएगा? 2 पाई रेडियन। यानी मैं मेरे पुराने इसके साथ में अगर इसको जोड़ना चाहूंगा तो वो बन जाएगा 360 डिग्री, विच आई एम फैमिलियर विथ, इज इक्वल टू 2 पाई रेडियन। इसको कई बार सर्कुलर रेडियन बोला जाता है और उसके लिए यहां पर सी दिया जाता है, मगर ये कहीं पर भी एसआई यूनिट में नहीं है, उस कारण ये आदत मत लगा लो। सो 360 डिग्री इज इक्वल टू 2 पाई रेडियन। 2 पाई एक केवल नंबर है। अब समझ लो मैंने आप लोगों को बोला कि ये कोई एक सर्कल है और यहां पर ये जो एंगल है ये एंगल 4 पाई रेडियन का है, सॉरी 4 रेडियन का है। अब मैं अगर बोलता हूं कि ये एंगल 4 रेडियन का है तो इसका मतलब ये जो आर्क लेंथ है ये कितनी हो गई? 1 रेडियन यानी कितना हो गया? 1 रेडियस। 2 रेडियन यानी 2 रेडियस। 3 रेडियन यानी 3 रेडियस। 4 रेडियन यानी 4 रेडियस। तो आर्क लेंथ हो गई 4 रेडियन की। इसका मतलब ऐसा हो गया कि जब भी मैं बोलूंगा कि मेरा एंगल कितने रेडियन का है, मैं तुरंत उसकी आर्क लेंथ बोल पाऊंगा। सो दिस इज द वे हाउ द थिंग्स आर गोइंग टू बी वेरी इंटरेस्टिंग एंड आई विल हैव द रिलेशन दैट 1 डिग्री विल बी इक्वल टू 2 पाई बाई 360 रेडियन और 1 रेडियन इज इक्वल टू 360 बाई 2 पाई डिग्री। ये कन्वर्शन आपको लगेगा कई बार, जिनका मैथ्स है उनका तो आधा चैप्टर है इसके भरोसे पर, जो कि पहला चैप्टर है ट्रिग्नोमेट्री नाम से, एंगल्स और उसके बारे में की मालूमात। सर्कुलर मोशन, रोटेशनल मोशन, हर जगह पर ये लगेगा। सो द आर्क लेंथ इन फ्रंट ऑफ एंगल इज दोज मेनी रेडियस इफ द एंगल इज एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ रेडियन। Means the radius is directly proportional to arc length. Radius will be directly proportional to arc length, doubtlessly, yes. Yes. अब देखो मैं थोड़ा सा आप लोगों को याद दिलाऊंगा आपके 10th के कोर्स से। ज्योमेट्री का पार्ट था, उस कारण कई बार कई स्टूडेंट्स को वो उतना अच्छा नहीं लगता है, बट वी वेर हैविंग 2 पाई आर इज द सर्कमफरेंस वेयर द एंगल यूज्ड टू बी 360 डिग्रीज। अब मुझे आर्क लेंथ निकालना है जब एंगल रहेगा थीटा डिग्रीज। अच्छा, तो अब थीटा डिग्रीज अगर एंगल है तो मैं रेशो प्रोपोर्शन में जाऊंगा, इसको बोलूंगा एल। नहीं, मुझे क्या रहेगी वो आर्क लेंथ या स्क्रिप्ट एल बोलूंगा उसको। सो ऑब्वियसली एल विल बी इक्वल टू, रेसिप्रोकल ले लेते पहले, एंड आई कैन सी वेरी क्लियरली दैट 2 पाई आर विल गो ऑन अदर साइड। थीटा अपॉन 360।
अब इसको अगर ठीक तरह से आप देखोगे तो ये हो गया 2π/360 मल्टीप्लाइड बाय थीटा और फिर उसको मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं आर से. अब ख्याल करो थोड़ा सा, 2π/360 यानी ये क्या बोल रहा है, डिग्री का रेडियन में कन्वर्शन. यानी थीटा डिग्री, अगर यहां पर मुझे थीटा डिग्री की वैल्यू निकालना है तो मैं इसको दोनों तरफ से थीटा से मल्टीप्लाई करूंगा, मल्टीप्लाई करूंगा. यानी वो आ गया 2π/360 मल्टीप्लाइड बाय थीटा. यानी ये असल में एंगल हो गया रेडियन में. अब ये रेडियन में एंगल होने के बाद में उसको आर से मल्टीप्लाई किया तो मुझे आर्क लेंथ मिलेगी, बराबर है, क्योंकि एक रेडियन यानी एक आर, दो यानी दो आर, तीन रेडियन यानी तीन आर, साढ़े तीन रेडियन यानी साढ़े तीन आर, 2.5 रेडियन यानी 2.5 आर. सो आई गेट द आर्क लेंथ इन दिस वे एंड दैट इज द ब्यूटी ऑफ दिस. आई कैन कॉल दिस एज आर्क लेंथ एंड दिस इज द वे हाउ वी हैव यूज्ड दिस ऑलरेडी. आर्क लेंथ का फॉर्मूला ही यही था और कई बुक्स में उसको पाई बाय 180 नहीं किया है, 2π/360 ही रखा है, जिससे कि आगे जाने के बाद में मैं आप लोगों को याद दिला सकूं कि देखो यार दसवीं में तुमने ऐसा किया था. हाँ हाँ सर किया था, इसके लिए वो है. तो दिस इज द डेफिनेशन ऑफ रेडियन. अब इस डेफिनेशन को बहुत अच्छे तरीके से हम लोग स्पीयर की तरफ ले जाएंगे. सॉलिड एंगल को समझ लो क्या होता है. पहले सॉलिड एंगल यानी कोई भी टू डायमेंशनल फिगर ले लो, इसके हर पॉइंट को एक पॉइंट के साथ में जोड़ लो. यहां पर जो भी बनेगा वो रहेगा सॉलिड एंगल. यानी अगर कोई आइसक्रीम कोन खाने की आदत है, वो नीचे जो चॉकलेट भरा रहता है वो है सॉलिड एंगल. फिर ये भी तो सॉलिड एंगल ही देगा, बिल्कुल देगा, मगर ये हमारे परिचित नहीं रहता है. बीच में दूध आता था ऐसे कंटेनर्स में, पिरामिडल कंटेनर्स में, मगर फिर बाद में वो बंद हो गया. सो दिस ऑल्सो इज अ सॉलिड एंगल. तो अब मुझे ये सॉलिड एंगल को डिफाइन करना है ठीक तरीके से. सॉलिड एंगल इज कॉल्ड एज स्टे रेडियन. It has been defined as one stay radian means solid angle made by area of R square. Spherical surface with center. सर कौन सा एरिया, ऐसा कुछ नहीं है, केवल वो एरिया आर स्क्वायर चाहिए. एरिया ऑफ आर स्क्वायर वैसे इसकी जरूरत आपको पड़ेगी अगली साल, यानी 12वीं का जब आप पढ़ोगे वहां पर
टॉपिक है गॉस थ्योरम नाम से. अभी गॉस थ्योरम समझने के लिए अपने को सॉलिड एंगल समझना बहुत जरूरी है, और ये मैं अभी थोड़ा सा समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को. थोड़ा ध्यान और इंक्रीज करो, बहुत इंटरेस्टिंग डेफिनेशन है, एक बार समझ में आ गई तो बहुत मजा आएगा. यहाँ का पूरा रब किया तो चलेगा? यस यस हो गया. यस यस ठीक है, थोड़ा रुकता हूँ. बी क्विक. वन स्टे रेडियन इज इक्वल टू सॉलिड एंगल मेड बाय एरिया ऑफ आर स्क्वेयर ऑन स्पेरिकल सरफेस विथ सेंटर. यानी ये मैंने एक स्पीयर निकाला. सर कहाँ है ये स्पीयर? बनाते हैं ना उसको स्पीयर. यस नाउ इट अपीयर्स एज अ स्पीयर. अब ये स्पीयर पर मैं एक स्क्वायर कट करूंगा. सर वहां पर तो स्क्वायर ऐसा नहीं बोला है. हाँ नहीं बोला है, मगर मैं करूंगा. ये हरदम मुझे याद दिलाता है, आप लोगों ने तरबूज लिया होगा ना कभी, वो ऊपर हरा रहता है अंदर लाल रहता है, बीच में सफेद परत रहती है. अभी वाटरमेलन को लोगों को बताने के लिए वो आदमी हरदम ऐसा ही उसे काट कर रखता है, उसे स्टेरिडियन वगैरह पता नहीं रहता, मगर हम लोगों को फील आ सकता है मैं क्या बोल रहा हूं इसके लिए. yes. और फिर ये ऐसा उसको निकाल के यहां पे रखता है. उसके सफेद परत यहां पर कुछ ऐसे बीज दिखते हैं. आ रहा है ना आंखों के सामने? यस यस गुड गुड. अब ये जो हो गया ये है आर स्क्वायर. मैंने इसको एक सीधा सीधा स्क्वायर ही ले लिया. सर स्क्वायर है तो ये ऐसा कर्व क्यों? अरे सर्कल पर वो स्पीयर पर जब मैं स्क्वायर निकालने जाऊंगा तो ऐसा ही रहेगा ना वो. अब इस तरह के ऐसे कितने आर स्क्वायर बैठेगी यहां पर? आर स्क्वायर कितने? नहीं, थोड़ा सा गड़बड़ हो गई इसमें. वो बनेगी 4π. क्योंकि स्पीयर का सरफेस एरिया जो है 4π स्क्वायर. हाँ वो हमने कभी तो भी आठवीं में वगैरह पढ़ा है. दिस इज नथिंग बट 4π r² नहीं, ऐसे कितने आर स्क्वायर बैठेंगे? तो 4π बैठेंगे. सो 4π इज सॉलिड एंगल बाय. अब ये स्पीयर ही क्यों? एनी क्लोज सरफेस एट इंटीरियर पॉइंट. ये एकदम से अभी नहीं समझा तो कम से कम बाय स्पीयर एट सेंटर ये तो समझेगा. यस
सर ये फिर आगे का ये क्यों लिखा आपने सब पूरा उपटांग क्या है ये भी नहीं समझ में आ रहा है। ये समझने के लिए थोड़ा सा अपन क्लोज सरफेस के बजाय क्लोज फिगर की तरफ जाते हैं। हमने ये देखा कि अगर सर्कल है तो वो सेंटर के साथ में 2π रेडियन का एंगल करेगा। यानी एक अगर रस्सी मैंने ऐसी ली कंधे पे और सर्कल के अलांग में घूमना शुरू कर दिया और वो रस्सी सेंटर में बांध के रखी थी तो वो रस्सी घूमते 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 हुए ये जब मेरा सर्कल मैं पूरा करूंगा तो ये रस्सी कितने एंगल पूरा करेगी? 360 नहीं 2π रेडियन, 360 भूल जाओ वो आने हो गए। ठीक, मुझे अब पैसे में बात करनी है, डिग्री 2π, अब मुझे रेडियन में बात करनी है तो ये हो गया 2π रेडियन। अब ये सेंटर के बजाय इसी तरह का सर्कल मैं सोचता हूं और मैं यहां पर वो फिक्स पॉइंट करता हूं। सर सेंटर यहां पर है? हाँ ना भाई, यहां पे कर दे। और ये जो रस्सी है ये फ्लेक्सिबल रहेगी, फिर से यहां से चलना शुरू कर दो, रस्सी को साथ लेकर तुम्हारे डिवाइन पावर से ये रस्सी लंबी होती हुई दिखाई दे रही है, यहां पर सबसे ज्यादा लंबी हो गई और फिर से वो छोटी होना शुरू हो गई। एंगल कितना होगा? कोई बता पाएगा? 4π 2π, अगेन द एंगल विल बी 2π क्योंकि यहां पर मैं एक छोटा इमेजिनरी सर्कल इमेजिन कर सकता हूं कि भाई एक सर्कल ऐसा रहेगा कि जिसके लिए ये सेंटर रहेगा और वो इस तरह से रहेगा। जैसे ये रस्सी यहां पर लंबी होती जाएगी ये तो सर्कल उसी तरह से ट्रेस होता रहेगा और फिर ऐसे में ये एंगल पूरा कितने का होगा? फिर से 2π रेडियन। अब थोड़ा आगे का सोचते हैं, थोड़ा और तुम्हारी इमेजिनेशन बढ़ाता हूं। लेट मी हैव प्रोवाइड यू सम डिवाइन पावर। अब कोई एक अमीबा शेप है समझ लो, पता नहीं क्या है, और यहां पर मैंने कहीं पर भी खूंटा गाड़ दिया वो, और फिर से एक रस्सी ले ली उसको कंधे पर डालकर चलना शुरू कर दिया। आप लोग भी चलिए और मुझे बताइए कि ये जब पूरा सर्कल करेगा वापस आएगा इसी जगह पर तब पूरा एंगल कितना ट्रेस किया होगा ये रस्सी ने? 2π रेडियन। वंडरफुल, क्योंकि इस अमीबा के अंदर भी मैं एक छोटा सर्कल इमेजिन कर सकता हूं। सर सर रुकिए सर रुकिए सर, हाँ क्या हो गया? सर ये अगर मैंने बिल्कुल यहां पर ठोक दी तो कोई प्रॉब्लम नहीं ना यार, वहां पर भी आपने कर दिया तो भी ये तो सर्कल बनेगा ही यहाँ पे नहीं, और वो और नजदीक लेके गया। तू कितना भी नजदीक लेके जा एक तो निश्चित है जब तक तू अंदर है तो तेरे ये खूटे में और यहाँ के इसमें कुछ तो डिस्टेंस रहना बाकी है। यस सर, इतना भी नजदीक लेके जा फिर ये सर्कल तो वहां पर बनना ही है। ये भी चल, अब आप लोगों को दिखना और मुश्किल जाएगा, मुझे बड़े स्क्रीन पर दिख रहा है, मैं लैपटॉप यूज कर रहा हूं, मगर लेट मी होप दैट यू आर एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट आई मीन टू से। यस, देयर विल बी व्हाटएवर इज द स्मॉलेस्ट डिस्टेंस इट्स हाफ विल बी ऑलवेज देयर, वो नहीं हो चलेगा। हाँ, मैं अगर यहीं पर जाता हूं तो बात अलग है, मगर मैं यहां पर जाना ही नहीं है, मुझे अंदर ही रहना है। तो अंदर अगर मुझे रहना है तो ये डिस्टेंस 1 सेंटीमीटर हो सकता है, 1/10 सेंटीमीटर हो सकता है, 1/100 हो सकता है, 1/1000 हो सकता है, 1/1 लाख हो सकता है, मगर 0 नहीं हो सकता क्योंकि मैं अंदर हूं। अब जिस तरह से मैंने यहां पर समझ लिया कि ये 2π रहेगा, अब ये मेरा स्पीयर है और मैं यहां पर सर्कल सेंटर के बजाय यहां पर खड़ा हो गया और अब मैंने फिर से ये स्पीयर को पेंट करना शुरू किया। अब जैसे जैसे पेंट आगे बढ़ेगा मेरे रेडियन बढ़ते जाएंगे, कौन से रेडियन? स्टे रेडियन। ये जब मैं पूरा इसको कवर कर लूंगा पेंट से तो
मेरा टोटल सॉलिड एंगल कितना होगा? 4 पाई, क्योंकि फिर से मैं यहां पर उसी तरह से अब एक छोटा स्पीयर इमेजिन कर सकता हूं। yes. अब ये मेरा स्पीयर है ही नहीं, अच्छा तो फिर क्या है? क्यूब है, तो ठीक है ना सर, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये क्यूब को भी अगर पेंट कर रहे हैं आप और आप अंदर हो, तो आपको वो पेंट ब्रश जो है वो पूरा जो चलेगा वो कितने सॉलिड एंगल का चलेगा? फिर से इट विल बी 4 पाई, क्योंकि भी मैं एक छोटा स्पीयर इमेजिन कर ही सकता, इमेजिन कर सकता। के ख्याल में आ रहा है? यस सर। अब ये जो हम अभी पढ़े, ये आपको आज से करीब 9-10 महीने बाद में लगेगा, जब आप चैप्टर पढ़ रहे होंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। ये चैप्टर में आप पढ़ोगे गॉस लॉ, इसे कई बार गलती से हम लोग गॉस लॉ ऐसा प्रोनाउंस करते हैं, और ये गॉस लॉ में हम यहां पर देखेंगे कि द सॉलिड एंगल इज 4 पाई फॉर एनी क्लोज फिगर। तो ये वहां की बात है, मगर हम अभी फंडामेंटल और 2 सप्लीमेंट्री, ऐसे कुल मिलाकर 9 फंडामेंटल यूनिट्स हमने यूज कर रहे हैं, और ये 9 फंडामेंटल यूनिट्स के जरिए हम सब पूरे दुनिया भर के डिराइव्ड यूनिट्स निकालने वाले हैं। अब थोड़ा सा हमको यही करना है। अब समझ लीजिए, मुझे वेलोसिटी का डायमेंशन निकालना है। क्या रहता है वेलोसिटी? इसके लिए मैंने फॉर्मूलीज रिवाइज करने के लिए बोला था आपको। So you definitely know that velocity is distance upon time. अब distance का dimension याने क्या है? Meters. L. और time का dimension? T. Capital T. याने फिर यहाँ पर ये dimension क्या हो जाएगा? L T minus one. पर आप देखोगे कि दिस विल बी रिटर्न एज माइनस एम जीरो एल वन टी माइनस वन, क्योंकि मास, लेंथ और टाइम ये मेजर रहता है, इसको इंडिकेट करते चलो, जरूरत नहीं है। सर फिर क्या करना? सर तुम लोगों को तकलीफ ही नहीं है ना यार, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस रहेगी, एम होगा तो लो, नहीं होगा मत लो। सर एल के वहां पर 1 लिखना या नहीं लिखना? लिखा होगा तो लिखो, नहीं लिखा होगा तो मत लिखो। कंपल्सरी नहीं है, मतलब ख्याल में आ रहा है सबके? यस यस। ये हो गया वेलोसिटी का डायमेंशन। अब ये डायमेंशन को यूज करके मुझे बताओ मूवमेंट का डायमेंशन क्या रहेगा। आपको याद होगा तो हमने मोमेंटम इंडिकेट किया था पी से। सो मोमेंटम का डायमेंशन रहेगा कैपिटल एम, तो एम एल टी माइनस वन, दैट्स ऑल मास रहेगा उसमें। अब मैं यहां पर सबके लिए एक छोटा सा होमवर्क दे रहा हूं, जो अभी क्लास होमवर्क है, अभी आपको करना है। फोर्स का डायमेंशन मुझे बताओ, मुझे एनर्जी का डायमेंशन बताओ, मुझे काइनेटिक एनर्जी किस डायमेंशन से बताई जाएगी ये बताओ, वर्क के लिए क्या लिखोगे ये बताओ, चार्ज कौन से डायमेंशन से बताया जाएगा ये कोशिश करो, पीडी का मतलब 10th इलेक्ट्रिसिटी पढ़ने के बाद में तकलीफ नहीं होगी, निश्चित रूप से पता है पोटेंशियल डिफरेंस।
difference. जो स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट है उन्होंने दसवीं में ये पढ़ा है, जो सीबीएसई के स्टूडेंट है उन्होंने ये नौवीं में पढ़ा है. लॉ यूनिवर्सल कैपिटल जी आता है, इसके डायमेंशन मुझे चाहिए. चलो शुरू करो सब लोग अभी के अभी. बस फॉर्मूला मालूम होगा तो बहुत आसान है, फॉर्मूला ही याद नहीं आ रहा है तो फिर तो बहुत परेशानी है. और मैं अभी हर लेक्चर उसके ऊपर डाल रहा हूं, मगर ये बाद में मैं नहीं करूंगा, मेरे पास होगा तो भी मैं नहीं दूंगा. So force is mass into acceleration. इसमें भी acceleration कोई मेरा fundamental unit नहीं है, तो फिर क्या है acceleration? तो acceleration का unit क्या रहता है? मीटर पर सेकंड स्क्वायर. अच्छा, यानी यहाँ पर ये आ जाएगा mass यानी m meter per second square minus two. समझ लो ख्याल में आ रहा है क्या? इसके बाद में मैं लिखूंगा वर्क का यूनिट डायमेंशन. क्या होता है वर्क यूनिट? फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट. फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट. फोर्स का तो मुझे पहले से पता है, उसको डिस्प्लेसमेंट से मल्टीप्लाई करना है. क्या होगा? E minus 2. अब ability to do the work यानी energy. Energy. Work और energy दोनों में कोई फर्क नहीं है, तो फिर इसका मतलब ये तो सीधा सीधा यही हो गया. As it is. देखने की जरूरत नहीं है. नहीं सर, मगर वो energy यानी potential energy होगा तो बोलना भैया क्या रहता है potential energy? एनर्जी तो mgh रहता है. mgh ठीक है, तो फिर mgh यानी क्या रहता है? mg यानी ये m यानी हो गया मास. g यानी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी. एक्सेलरेशन यानी मीटर पर सेकंड स्क्वायर. और हाइट यानी फिर से मीटर. ये आ गया मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर हो गया. सर मगर काइनेटिक एनर्जी तो अलग है यार. एनर्जी है यानी मतलब वो सेम ही होना चाहिए, मगर तू बोल रहा है तो हम देख लेते हैं. काइनेटिक एनर्जी यानी रहता है mv स्क्वायर. v स्क्वायर हाफ यानी तो वो नंबर हो गया, उसको कोई यूनिट नहीं है. m मतलब मास, मास का मतलब m. और v यानी v इज नथिंग बट मीटर पर सेकंड. मीटर पर सेकंड मतलब हो गया लेंथ पर टाइम, उसका स्क्वायर यानी लेंथ का स्क्वायर अपॉन टाइम का स्क्वायर यानी t माइनस 2. यही तो हमने पहले भी लिखा था. मेरी इच्छा रहेगी हर स्टूडेंट ये समझ के लिखे, यहां पे देखकर इसका चित्र ना निकाले. चार्ज के लिए सोचो और मुझे बताओ क्या रहेगा इसका डायमेंशन. यस, डायमेंशन ऑफ चार्ज. अब हम लोगों को चार्ज कहां पर इंट्रोड्यूस होता है?
पहले तो बिल्कुल कहीं पे तो भी छठवीं सातवीं में हम देखते हैं कि चार्जेस आर ऑफ टू टाइप्स, नेगेटिव पॉजिटिव रिपेल, पॉजिटिव रिपेल नेगेटिव एंड पॉजिटिव अट्रैक्ट नेगेटिव, मैग्नेटिक चार्जेस अट्रैक्ट एंड सेम चार्जेस रिपेल। मगर ये पूरे इसमें कहीं पर भी कैलकुलेशन नाम की चीज नहीं है। पहला चार्ज मुझे कैलकुलेशन में आता है दसवीं के डेफिनेशन में, काय की डेफिनेशन याद करो थोड़ा, डू यू रिमेम्बर द डेफिनेशन ऑफ करंट, व्हाट इट इज डिफाइंड एज? यस, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन, फ्लो ऑफ, इट इज फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन, इट इज डिफाइंड एज चार्ज पर नंबर ऑफ चार्जेस क्रॉसिंग द क्रॉस सेक्शनल एरिया पर यूनिट टाइम इज कॉल्ड एज करंट। करंट याद है? Yes. इसी का मतलब ऐसा yes. हो गया कि चार्ज की मीनिंग क्या होगी, करंट इनटू टाइम। सो द पर्टिकुलर, नाउ करंट इज माय फंडामेंटल क्वांटिटी, टाइम इज फंडामेंटल क्वांटिटी एंड दैट्स व्हाई दिस विल टर्न आउट एज आई इनटू टी। ये हो गया मेरा चार्ज का डायमेंशन। सर यस सर, देयर इज आल्सो मैग्नेटिक चार्ज। हाँ, मैग्नेटिक चार्ज, मैग्नेटिक चार्ज नसतो बेटा, मैग्नेटिक पोल असतो। हाँ यस, पोटेंशियल डिफरेंस फिर से हमें याद करना पड़ेगा कि हमने क्या किया था वहां पर। सो पोटेंशियल डिफरेंस वॉज डिफाइंड एज वर्क डन पर यूनिट चार्ज। वर्क का डायमेंशन मेरे पास में ऑलरेडी है, चार्ज का डायमेंशन मेरे पास में ऑलरेडी है, बस ये डायमेंशन का रेशियो ले लो, मुझे मिल जाएगा पोटेंशियल डिफरेंस का डायमेंशन। Let me hope you people are getting what I am saying. Yes. Sir, हे लक्षातच नाही आहे सर आमच्या की potential difference म्हणजे work per unit charge. तेच तर पाप केलं ना आपण, प्रिपेअर ऑन सॅटरडे, अपिअर ऑन संडे अँड फॉरगेट ऑन मंडे। आता तर का तसं कराल की अकरावीचा अकरावी मध्ये आम्ही विसरून जातो, मग बारावी मध्ये नुसतं अर्ध भांड घेऊन जातो, तिथे काहीच हातात येणार नाही। 50% वरती तुम्हाला उभंही करत नाहीत ना कोणी दरवाजामध्ये। So the expression or dimension of potential difference will turn out to be dimension of work, that is ML square T minus 2 divided by the dimension of charge, that is IT. IT. हे काही वेळा AT पण दिसू शकेल. So this will turn as M L square, इंडायसेसचे साधे रूल्स आहेत, T minus 3 and I minus 1. What? This is the dimension for potential difference. Now continuing in the same line, can anybody tell me the dimension of resistance? Ekdam directly mere ko answer bolna hai aap logo ko. Let me hope Ohm's law is remembered by you people. Ne liya tha kal, usko revise kiya tha. और ये हरदम ख्याल में रखो, मैं टाइम के लिए बहुत कंजूस हूं, मैं कोई भी ऐसी चीज आप लोगों से बात नहीं करूंगा जिसका आगे कहीं ना कहीं फायदा नहीं है। ML square T minus
ml square t minus 3 I minus 2. Very good. Because by Ohm's law, I realize that R is equal to V by I. And by using this relation, I immediately get ml square t minus I minus 2. अब कैपिटल जी का डायमेंशन निकालो बेटा, उसकी थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ेगा. ये हो गया सबका लिखकर? यस सर. जिनका नहीं हुआ उन्हें बोल बात करनी है. चलो बता देता हूं. I want the dimension of capital G. इसके लिए जो मुझे याद करना पड़ेगा वो कहां पर आता है ये capital G? तो Newton's law of gravity बोलता है कि F is proportional to product of the masses and inversely proportional to square of them. Constant of proportionality is gravitational constant. It's a universal constant. And it is one of the constant which is independent of the surrounding. मुझे इसके dimension निकालने हैं. जाहिर है कि capital G के dimension यानि F के dimension उसको R square के dimension से मैं multiply करूँगा और उसको M1 M2 के dimension से मैं divide करूँगा. काफी आसान हो गया प्रॉब्लम ये लिखने के बाद में. फोर्स के डायमेंशन मुझे अब याद रहना चाहिए. मास इनटू एक्सेलरेशन यानी एम एल टी माइनस टू. आर स्क्वेयर इसका मतलब ऑब्वियसली एल स्क्वेयर, क्योंकि आर यानी लेंथ है और यहां पर एम वन एम टू यानी ये सीधा सीधा मास हो गया. दो बार होने के कारण दिस विल टर्न आउट एज एम स्क्वेयर. मैं फाइनल आंसर लिखने की पोजीशन में आ गया. ये टू यहां पर वन यानी ये हो गया माइनस वन. कुल मिलाकर कितने एल हो गए? दो. यहां पर एक और यहां पर दो, यानी टोटल तीन. थ्री. और टी माइनस टू एज इट इज. And this is the dimension of G. Universal gravitation constant capital G. There are some proper rules for units. We must use SI units. While writing units, plurals
are not allowed. मतलब क्या सर? Plural. मतलब कहीं पर भी न्यूटन्स ये मत लिखो. सर 10 है ना वो? हाँ, फिर भी वो 10 न्यूटन ही रहेगा. या तो फिर उसको ऐसा लिखो 10 न्यूटन. मगर यहां पर ये नहीं लिखना है क्योंकि ये हो गए मिस्टर न्यूटन. यहां पर यूनिट होना है, मिस्टर न्यूटन नहीं चाहिए. इफ यूनिट इज इन मेमोरी ऑफ अ पर्सन, देन फर्स्ट लेटर ऑफ यूनिट मस्ट नॉट बी कैपिटल. कैपिटल ही आपल्या पुन्हा मराठी मीडियम वाल्यांचा शब्द आहे. एक्चुअल वर्ड इज इट मस्ट नॉट बी अपर केस. मग त्याच्यावरून ते जोक्सही करतात लोक. राईट दिस फॉर्म इन कॅपिटल लेटर्स, इन कॅपिटल. भाई कहाँ गया था तू? चार दिन हो गए नहीं आया. नहीं, मैं दिल्ली गया था. क्यों? वो आपने तो बोला फॉर्म कैपिटल में भरो करके. थिंग्स आर देयर, इट इज एक्सपेक्टेड दैट यू आर नॉट सपोज टू यूज कैपिटल लेटर फॉर दिस. नो प्यूरल्स आर अलाउड. हम लोग को बहुत बुरी आदत रहती है सेकंड्स, मोल्स ये बोलने की. ओके, एप्लीकेशन ऑफ डायमेंशन. पहला एप्लीकेशन to verify that given equation is correct. ऐसा बुक में लिखा है मगर मुझे पता है कि इसका मीनिंग ये है. Given equation is, or I can say incorrect. वो करेक्ट चेक नहीं करता, इनकरेक्ट चेक करता है. टू वेरीफाई चेक इज लेफ्ट हैंड साइड एंड राइट हैंड साइड dimension are same. For example, S is equal to UT plus half AT square. मुझे verify करना है कि is this dimensionally correct? वो correct तभी रहेगा अगर वो dimensionally correct है. तो एस के डायमेंशन क्या हो गए? एल एल एल. अब इधर के डायमेंशन देखना है. मैं ये क्वांटिटीज तभी ऐड कर सकता हूं अगर वो सेम है.
मतलब उनके डायमेंशन सेम है. पहले तो मैं ut के डायमेंशन निकालूंगा. u यानी क्या है, याद है क्या? What is the meaning of u? Initial velocity यानी हो गया वो माइनस वन और उसके साथ में t यानी कुल मिलाकर इसकी वैल्यू हो गई l. अरे हाँ यार, वो तो चाहिए थी मुझे, बराबर है. नहीं नहीं नहीं, इससे कुछ बराबर वगैरह नहीं होगा. अब इसका निकाल हाफ ए टी स्क्वेयर. ठीक है, हाफ के कोई डायमेंशन नहीं रहेगे, ए के डायमेंशन क्या रहेगे? एल टी माइनस टू और फिर टी स्क्वेयर यानी फिर से वो हो गया टी स्क्वेयर यानी कुल मिलाकर एल ये हो गया एल. हाँ यार बराबर है, ये भी एल है, ये भी एल है. इसका मतलब इसके डायमेंशन 2L नहीं है, वो एल है. एल अब ये भी एल है, ये भी एल है, यानी ये इक्वल हो सकता है. सर हो सकता है ऐसा क्यों बोल रहे हैं आप? यार तुम ऐसा इक्वेशन लो ना, एस इज इक्वल टू 4UT प्लस 1080 स्क्वेयर. सर ये तो गलत, चेक करो ना तुम्हारे डायमेंशनल मेथड से. अब यहां पर 4 का कोई वैल्यू ही नहीं है, उस कारण ut ही रहा. फिर से ये 10 का कोई मतलब नहीं है, यानी 80 स्क्वायर रहा. सो आई विल गेट दिस आल्सो टू बी डायमेंशनली करेक्ट. इसका मतलब ऐसा होता है कि न्यूमेरिकल वैल्यू जो है उसके बारे में मैं कुछ नहीं कर सकता. मतलब इक्वेशन करेक्ट ये मैं नहीं देख सकता, एक्चुअली मैं इनकरेक्ट देख सकता. मगर जो बुक में दिया है वो मैं लिख रहा हूं. बेसिकली वी वेरीफाई इट इज इनकरेक्ट, वी नेवर वेरीफाई वेदर इट इज करेक्ट. Second application is to establish empirical formula with numeric construct. For example, I came to know that in some experiment, energy depends on mass and velocity. Obtain the relation. थोड़ा ख्याल करो क्या करना है उसके लिए. मुझे पता चला कि एनर्जी इज प्रोपोर्शनल टू डिपेंड्स ऑन मास एंड वेलोसिटी. इसका मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ऐसा बोला है क्या? नहीं बोला है. सो आई विल हैव
अननोन पावर ऑफ मास एंड अननोन पावर ऑफ वेलोसिटी. पता नहीं मुझे ये क्या है एक्स और वाई. इसका मतलब ये हो गया कि एनर्जी विल बी इक्वल टू सम न्यूमेरिक कांस्टेंट एम टू द पावर एक्स वी टू द पावर वाई वेयर के इज न्यूमेरिक कांस्टेंट. यहां तक सब लोगों का लिखकर हो चुका होगा तो मैं ये पूरा रब करने वाला हूं. जल्दी से पूरा कर लो. अब मुझे पता है कि ये तो सही है, ये सही है, इसका मतलब दोनों के डायमेंशन इक्वल होना ही चाहिए. एंड फॉर दैट मैटर डायमेंशन ऑफ एनर्जी मस्ट बी इक्वल टू डायमेंशन ऑफ न्यूमेरिक कॉन्स्टेंट mx to the power x v to the power y. अब इसको लिखना शुरू करो. So this will turn out to be what is the dimension of energy? एक तो पहला निकालो या तो फिर वर्कआउट कर लो जल्दी से जल्दी. मास इनटू ml स्क्वायर t माइनस डिस्प्लेसमेंट, इसका मतलब वो हो गया m l t minus 2 इक्वल टू k का तो कोई डायमेंशन नहीं रहेगा, का डायमेंशन m है मगर अब उसको x का पावर है. वेलोसिटी का डायमेंशन l minus 1 है y, मगर अब वहां पर ये y आने वाला है. एंड दैट इज हाउ वी विल गेट दिस रिलेशन. ये रिलेशन इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा डेंजरस बैंड, ख्याल करो. अब तीन वेरिएबल्स है, उनके पावर्स इक्वल होना जरूरी है. सो वन इज इक्वल टू एक्स, एल की पावर है टू, यहां पर एल की पावर है वाई, और यहां पर टी की पावर माइनस टू, माइनस टू पावर माइनस वाई, माइनस वाई मैच हो गया. ये मुझे मिल गए एक्स और वाई के वैल्यूज. और इस कारण मैं लिख सकता हूं एनर्जी इज इक्वल टू k टाइम्स m v स्क्वेयर. बाय परफॉर्मिंग एक्सपेरिमेंट्स वी कैन फाइंड k is 1 by 2 and that's why I can write e is equal to half mv square. ये experiment के बाद ही मिलेगा. Last step नहीं समझी sir. Last step value नहीं मिलेगी. Last step नहीं समझी sir. ये m का power 1 है या m का power x है? हाँ. यानी 1 must be equal to x. Yes. यहाँ पर l का power 2 है. यहाँ पे पावर वाई है, वो भी इक्वल होने चाहिए. मतलब टू इज इक्वल टू वाई. हाँ. माइनस टू इक्वल टू माइनस वाई, यानी वो भी मुझे यही देगा टू इज इक्वल टू वाई. हाँ. अब मेरा ओरिजिनल इक्वेशन क्या था? E इज इक्वल टू के एम टू द पावर एक्स वी टू द पावर वाई. एक्स और वाई सब्स्टिट्यूट कर लो, एक्स और वाई की वैल्यू है टू, इससे ये इक्वेशन आ गया स्क्वायर. ठीक है
वन नहीं मेरे ख्याल से टू है वो स्टेट बोर्ड में भी पहला क्वेश्चन मैथमेटिकल टूल्स है शायद वेरीफाई कर लो सो इन स्टेट बोर्ड इन शॉर्ट यू आर सपोज टू फाइंड आउट द टॉपिक यूनिट्स एंड मेजरमेंट Prepare your notes. Solve all possible problems. बहुत informative topic है ये खाली इसमें कई जगह पर ऐसा रहेगा कि ईटा का dimension निकालो movement of inertia का dimension निकालो अब ये terms आपके हुए ही नहीं है या टॉर्क का डायमेंशन निकालो इसको कई बार मराठी मीडियम के स्टूडेंट्स यानी मैं पहले इसको टॉर्क क्यू बोलता था अरे क्यू यू ई क्यू तो उसको टॉर्क क्यू तो ऐसा नहीं बोलना है इसे दिस इज हैविंग इट्स प्रोनाउंसिएशन एज टॉर्क इट इज बेसिकली आर बार क्रॉस एफ बार So obviously its dimension will be same as work because F into R. तो ये सब आप लोगों को करना है वहां पर और कुछ छोटी छोटी बातें होगी यूनिट्स लिखते वक्त क्या क्या ख्याल करना है मल्टीपल्स और डिवाइजर्स की एक लिस्ट दी होगी वहां पर किलो हेक्टा डेसा डेका देन द पर्टिकुलर ऑक्टो मिली मेगा तो वो सब पूरा एक बार देख लो ठीक से नोट कर लो तुम्हारे खुद के नोट्स बहुत जरूरी है एंड दिस इज व्हाट इज स्ट्रांगली सजेस्टेड सो